माशाल्लाह जी, ज़रगून बर्ड्स में देखें जी, हमारा एक और जो है पेयर उसके अंडों में से बच्चा निकल आया है और बाकी 4 अंडे भी फर्टाइल हैं, इंशाल्लाह ये भी निकलेंगे। तो ये वीडियो उनके लिए जो कह रहे हैं जी आजकल डेड इन शेल बहुत ज़्यादा हो रहा है। ये वही फ्रॉडी हैं फेसबुक ग्रुपों के ऊपर आपको नज़र आएंगे, जिनका मकसद ये होता है कि न्यू फैंसियर्स को डराया जाए, वो डर के जल्दी जल्दी जो भी उनके पास स्टॉक पड़ा है वो भी निकाल दें सस्ते सस्ते, और फिर ये फैंसियर जो हैं, ये ब्रोकर जो हैं, ये फिर गर्मियों में जाके महंगे करके दोबारा इन्हीं को बेचेंगे।